वार्ड नंबर 100 का हीरो एक कुत्ता। शहर के सरकारी अस्पताल का वार्ड नंबर 100 हमेशा की तरह शांत था। मरीज अपने अपने दर्द में खोए हुए थे। तभी रोज की तरह एक भूरा सा आवारा कुत्ता चुपचाप दरवाजे से अंदर आया। शुरू में लोगों को लगा कि ये बस खाने की तलाश में आया है, लेकिन धीरे धीरे सबको समझ आया कि वो किसी और वजह से आता है। वो हर दिन सीधे एक बूढ़े मरीज के बिस्तर के पास जाकर बैठ जाता। बूढ़े बाबा कई दिनों से अकेले थे, ना कोई मिलने वाला, ना कोई बात करने वाला। लेकिन जैसे ही कुत्ता आता, बाबा के चेहरे पर मुस्कान आ जाती। नर्सों ने बताया कि जब बाबा की तबीयत